Hi, good evening, everyone. I hope that you all are doing well. And a very warm welcome, Mukul and Fatma. Thank you for joining in. And today's topic is episode 5 from season 1, Relationships and You. And episode 5 is all about friends and you. This topic is very special. And this topic is very close to my heart. Why? Because this topic doesn't only cover the friendship of the childhood time, but it also covers the essence of what friendship is, what are the benefits, what are the disadvantages, what is the friend-friend thing that we all are getting into these days. It talks about all that. Today, when we are speaking about friends and you, I'm so delighted to let you know that along with Monisha, my son Shiv is also joining us tonight. He's small, he's little, 10 years old only. So I wish that he does justice to whatever he wants to bring on the table. Along with that, I also would like to thank Shiv for gathering that courage to come on the live platform because it's not easy. So with this, hi Daljeet, thank you for joining in. So good to see you. There is a reason why Shiv is here today with us. There is a reason why Monisha is here today with us, and there is a reason why Friends and You episode today is there with us. Because these days we encounter as an individual, as a parent, also as a teacher as well, that there is a lot of peer pressure that we all are going through. Lot of peer pressure. चाहे वो हमारे बच्चे हों, maybe Monisha, Shiv, there is a lot of peer pressure going on in their classrooms, in their playgrounds. चाहे वो हम हों, there is a lot of peer pressure going on in our offices, in our businesses, with our participants. And this peer pressure is adding on to a lot of stress, lot of behavioral issues, and that needs to be addressed. This is the time to address it, and that is why we brought up this episode specifically, Friends and You, and I would like to address majority of the challenges that we face as a children in our classrooms, in our playgrounds, with our friends, and what is the true and appropriate essence of a friend. So this is what we are going to discuss about and deep dive about today. Before we proceed further, I would like to welcome Pacemaker Institute. Thank you for joining in. I would like to welcome Mr. Abhi Pawar. Thank you so much for joining in. So good to have you. And with this welcome, I would also like to welcome Monisha and Shiv Gupta. Welcome, Monisha, once again, and Shiv, warm welcome to you for the first time on this platform. Hello. Hello. Hi, Shiv. Yes, please. So, what is friendship? What are friends? Any relationship? Any relationship or friendship? This is what we want to say. Like someone you would love to stay with. And you feel happy, and they don't like, yeah, they don't abuse, and these things. Thanks for this. Okay. Thank you very much for sharing your thoughts, Monisha, on this. शिव आपके हिसाब से एंड यू कैन चूज एनी लैंग्वेज टू स्पीक इन शिव एंड मोनिशा यू कैन स्पीक इन इंग्लिश यू कैन स्पीक इन हिंदी एज वेल सो फ्रेंड्स क्या होते हैं फ्रेंडशिप क्या होती है शिव क्या आप हमें बताना चाहोगे फ्रेंड्स दैट कंफर्टेबल मतलब जो फ्रेंड जो कंफर्टेबल हम कंफर्टेबल हो गए साथ में फ्रेंड ओके सो अगर रिलेशनशिप होनी चाहिए प्लीज प्रश्न शेयर दोबारा बोलना प्लीज रिलेशनशिप तभी अच्छी होनी चाहिए फ्रेंड्स के लिए और मतलब उसको भी लगना चाहिए कि हाँ ये मेरा फ्रेंड है मतलब हम भी कुछ मतलब ऐसी गलती ना करें कि वो फ्रेंड वो सोचे कि यार मैंने इसका फ्रेंड नहीं करना और वो भी ना सोचे हम भी ना सोचे कि हम इसका फ्रेंड बनना मतलब
ओके दैट्स वंडरफुल. सो व्हाट यू मीन टू से शिव की जो फ्रेंड्स हैं वो ऐसा नहीं होता है कि मेरी तरफ से हम सोचते हैं कि वो मेरे फ्रेंड है और उनकी तरफ से हम उनके फ्रेंड्स नहीं है. फ्रेंड्स मीन्स कि हम भी सोचते हैं वो हमारे फ्रेंड है और वो भी मानते हैं कि हम उनके फ्रेंड है. इस क्या मैंने आपको सही समझा? Yes. Okay, okay, thank you. Bilkul sahi. Now, my question is, thank you, Jatin, for joining in. So good to have you here. Mera question hai, and feel free to answer it. Anyone from the audience also can answer it. Ye baat aayi hi kahan se ki friends mein dono taraf se friendship honi chahiye? Kya kuch aisa hua hai kya? Ya kya kuch aisa hai जहां पे दोनों तरफ से नहीं था जिसकी वजह से ये यू नो और ये बहुत पावरफुल बात है जो शिव आपने शेयर की है हमारे साथ. इट्स वेरी पावरफुल. एज योर मदर आई हैव सीन यू गोइंग थ्रू समथिंग तो विच वॉज पेनफुल फॉर यू एंड फॉर मी एज वेल. बट देन ये ऐसे जो हमने रिलेटेबिलिटी बनाई है कि वहां से भी फ्रेंड्स हमें फील करने चाहिए और यहाँ से हम भी उन्हें फ्रेंड फील करें, ये क्यों आया? इसके पीछे का बैकग्राउंड क्या है हम जानना चाहेंगे. Hi Anshul, thank you for joining. Feel free to speak up. Monisha, आप भी आंसर कर सकते हो, शिव आप भी आंसर कर सकते हो, पर वन बाय वन. हाँ, इकट्ठे कोई नहीं बोलेगा. अगर एक अगर मान लो मैं और दीदी एक फ्रेंड है तो अगर मेरी तरफ से दूसरी तरफ दीदी दोस्ती फ्रेंडशिप करती रहेगी पर जो मैं मन नहीं करूंगा तो फिर मैं दीदी के साथ खेलूंगा भी नहीं तो फिर मैं कुछ हेल्प नहीं कर पा दीदी की तो इससे दोनों की फ्रेंडशिप होने जरूरी है तो मेरे को एक डाउट मतलब फ्रेंडशिप इज अ हेल्दी फ्रेंडशिप. ग्रेट. इन ऑर्डर टू आंसर दिस क्वेश्चन नाउ आई वुड ऑल्सो लाइक टू आंसर फर्स्ट द अंडरलाइन क्वेश्चन बिहाइंड इट विच मीन्स दैट वट आर फ्रेंड्स. फ्रेंड्स आर दोज हु एक्चुअली आर with us during our tough times. Friends are those who have fun along with us. Friends are those with whom we share certain things. And friends are those who are very important part of our life. But then having said this, kya aisa hota hai? Ye sabse pehle क्वेश्चन हमें पूछना है अपने आप से. व्हेन वी आर डिफाइनिंग हु आर फ्रेंड्स व्हाट आर फ्रेंड्स हमको ये भी जानना है कि एक्चुअली में वो ये सारी कैटेगरीज जो अभी हमने मैंने आपको बताई हैं, फॉर एग्जांपल जिनके साथ हम फन करते हैं लाइक फ्रेंड्स विद हुम वी हैव फन विद फन अराउंड यू नो पीपल फ्रेंड्स विद हुम वी कैन शेयर थिंग्स विदाउट having that fear ki ye aage kisi ko bata denge ya ye humko judge karenge without having that fear and friends are those who help us. ab ye teeno cheeze kya ho rahi hain yahi decide karega ki hamari friendship healthy hai ki nahi because agar aap unhe kuch bata rahe ho if you are sharing something with them and they are making fun of you they are not our friends right क्योंकि फ्रेंड्स आर दोज विद हुम वी हैव फन फ्रेंड्स आर नॉट दोज हु मेक अस मेक फन ऑन अस राइट तो ये चीज हमको ध्यान रखनी कि अगर आप कुछ शेयर कर रहे हो अपने फ्रेंड्स के साथ और आपका मजाक उड़ाया जाता है सो देन यू हैव टू थिंक कि क्या ये सच में उस कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं. अगर आपके फ्रेंड्स आप ही का मजाक उड़ा रहे हैं then also you have to think कि क्या ये एक्चुअली में फ्रेंड्स की कैटेगरी में आ रहे हैं और अगर आपके फ्रेंड्स आपको हेल्प नहीं कर रहे जब आपको सपोर्ट की जरूरत है फॉर एग्जाम्पल हम सब चाहे शिव अभी आप छोटे हो मोनिशा दीदी आपसे थोड़ी बड़ी है मैं उनसे भी थोड़ी बड़ी हूँ पर फिर भी हम सब अपने अपने इमोशनल टर्मोइल्स में जाते हैं वी ऑल फील लो सैड समटाइम्स जब वो सैडनेस वाला पॉइंट और फेज है उस समय पे अगर आपके फ्रेंड आपको सपोर्ट ना करते हुए
आपको और ज्यादा बी लिटिल कर रहे हैं, बेइज्जत कर रहे हैं, इंसल्ट कर रहे हैं, आपका मजाक उड़ा रहे हैं, मॉक कर रहे हैं, तो फिर से हमें सोचना है कि क्या ये फ्रेंड्स हैं? बिकॉज फ्रेंड्स ऐसे नहीं होते. एंड दीज डेज, आजकल के टाइम में, इट्स व्हाइल आई एम जनरलाइजिंग इट एंड आई मे बी टोटली रॉन्ग इन सेइंग दिस, पर जितना मेरा एक्सपीरियंस मैंने देखा है, छोटा सा एक्सपीरियंस मेरी लाइफ का, उसके अकॉर्डिंग आई फील, आई स्ट्रांगली बिलीव कि जो ट्रू फ्रेंड को हम ढूंढते रहते हैं ना, वो इतनी इजीली अवेलेबल नहीं है. और उसका भी एक रीजन है, वो इतनी इजीली अवेलेबल इसलिए नहीं है क्योंकि क्योंकि उन किसी और को फ्रेंड बनाने से पहले हमें खुद का फ्रेंड बनना बहुत जरूरी है. शायद हम लोग आज खुद के ही फ्रेंड नहीं है, इसी वजह से हमको वो ट्रू फ्रेंड्स सामने मिलते नहीं है. हाय दीपा, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग इन. वाज आई एबल टू आंसर योर क्वेश्चन? एंड आई सी सो सीरियस फेसेस मोनिशा एंड शिव, क्या हो गया है? यू कैन स्माइल. यस, तो क्या मैं आंसर कर पाई आपके क्वेश्चंस को कि हमें कैसे पता, क्या हमें पता चला, शिव, मोनिशा एंड एवरीवन हु इज लिसनिंग टू अस राइट नाउ, कि हमें कैसे पता चलेगा कि ये फ्रेंडशिप जो है ये एक हेल्दी फ्रेंडशिप है या नहीं? हाउ विल वी नो? उसके बिहेवियर से पता चलेगा कि उसका बिहेवियर कैसे, क्या वो हमारी हेल्प करता है, क्या वो हमसे अच्छे से बात करता है, क्या वो हमारा मजाक उड़ाता है. अगर वो इन ये सारी चीजें नहीं करता तो वो दोस्त अगर करता है तो नहीं, मतलब वो लायक नहीं. और इसकी वजह हम ही है. अगर हम अपने आप में दोस्त नहीं बनते तो फिर वो भी नहीं बनते, क्योंकि अगर हम अपने आप में बनेंगे तो फिर हम बाहर ज्यादा करेंगे, उनके पीछे पड़ेंगे, तो फिर वो मतलब ऐसे ही करेंगे. Absolutely, very rightly said, Shiv. Thank you for sharing the entire conclusion around it. And also coming back to what Monisha mentioned few minutes ago, beginning में कि friends कौन होते हैं? Friends वो कोई भी relationship friend होता है जिनके साथ हमें रहना अच्छा लगता है. I will say, Monisha, while I am thankful to you कि आपने ये definition share किया है. Why I am thankful to you is because आजकल majorly लोग यही सोच रहे हैं कि हर relationship friendship है. पर हमें ऐसा नहीं करना है. फ्रेंड्स की एक अपनी स्पेशल जगह होती है. हाँ, वी कैन नॉट फाइंड, आई सी अ लॉट ऑफ स्माइल ऑन शिव्स फेस. व्हाट्स हैपनिंग देयर? एवरीथिंग ऑल राइट? ओके, हैव फन. ओके, सो व्हाट आई एम सेइंग इज कि अगर इफ वी विल कीप ऑन लुकिंग आउट फॉर फ्रेंड इन एवरी रिलेशनशिप, सो देन व्हाट विल हैपन? यू विल ट्राई टू मेक फ्रेंड्स विद योर पापा, यू विल ट्राई टू मेक फ्रेंड्स विद मी, योर मम्मा. You will try to make friends with your teacher. You will try to make friends with your dadu. You will try to make friends with your nani. And always remember, jo friends hote hain na, unke saath hamara formal relationship nahi hota hai. Par dadu ke saath behave karne ke liye ek proper tarika hai. Hai na? You cannot be yaar dadu. You cannot be like that. Hai na? Arre dadu, chalo chalte hain. Arre dadu, ye kya kar rahe ho? We cannot say this to him. Similarly, you cannot say this to your papa, to your mama, to your teacher, to your nani, to your masi, to your bua. आप उनको भी ये सब नहीं बोल सकते हो. क्यों? क्योंकि वो friends नहीं है. तो हमें उनमें friends नहीं ढूंढना है. हर relationship का, that is the reason हम relationships and you को cover कर रहे हैं सबसे पहले season में personal mastery के, because we have to ensure that every relationship has its own space. And that relationship needs the dignity what it deserves. So, agar papa ke saath jo behavior hona chahiye, hum waisa rakhein. We can be friendly with all of them, but friends, wo alag hai. Kyunki jo friends hote hain na, aapke friends hain, aap bhi kitne logon ke friends ho. Friends ke saath responsibilities nahi aati hain. आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है आपके फ्रेंड को लेके. आप गए, बातें की, मजा किया, थोड़ा सा हेल्प करना था हेल्प कर दिया और वापस आ गए. बट आपके ऊपर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है दैट यू हैव टू दैट यू हैव टू डिजाइन द फ्यूचर और बिल्ड द फ्यूचर ऑफ योर फ्रेंड.
और सिमिलरली उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वो आपके फ्यूचर के बारे में सोचेंगे, राइट? क्योंकि वो तो मस्ती मस्ती का रिलेशनशिप है. सो दैट इज वाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि फ्रेंड्स के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी अटैच नहीं होती है, पर बाकी और जो रिश्ते हैं आपके फैमिली रिलेशनशिप्स हैं, अगर आप ऑफिशियल रिलेशनशिप्स भी लेंगे मैनेजर एम्प्लॉई, तो वहां पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं. तो हम फ्रेंड फ्रेंड का नाम देके ना उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज से एस्केप कर रहे हैं आजकल. एवरी रिलेशनशिप में यही हो रहा है क्योंकि हम हर जगह फ्रेंड को ढूंढ रहे हैं, हमें हर जगह फ्रेंड को नहीं ढूंढना है, राइट? वॉज आई एबल टू गिव सम क्लैरिटी मोनिशा ऑन दैट थिंग? यस, थैंक यू. यस, सो आई एम श्योर, वट आई एम श्योर, मुझे पूरा यकीन है. आई हैव सीन कि यू बोथ फॉर राइटिंग डाउन सम क्वेश्चंस जो हम फ्रेंड्स से रिलेटेड आप लोग फेस कर रहे होंगे. सो यू कैन शेयर दोज क्वेश्चंस विद मी, विद ऑल ऑफ अस हु इज प्रेजेंट हियर ऑन दिस प्लेटफॉर्म, एंड वी वुड लव टू कम टू सम कंक्लूजंस एंड आंसर दोज क्वेश्चंस. Yes, we both have prepared some questions. We have a first question that, like, someone like we are like two, they are two friends. They have friends. They have a relationship or friendship from like a very long time, and now the one of the friend feels like he or she is feeling peer pressure from so many times, but now he wants to change that thing, but he also don't want to affect his friendship, and so how the friend should come out of that. Okay, so if I have processed your question, and let me know wherever you find me wrong, Monisha, there are two friends. Let's say there is Monisha and Shiv. I'm just taking your names as an example. So you both have been really close friends from such a long time. बहुत सालों से आप लोग अच्छे दोस्त हो, and now let's say Shiv feels कि उसके ऊपर बहुत pressure है आपका, कि आपको चीज पसंद नहीं आ रही, आप उसको कुछ फोर्स कर रहे हो, आप उसको कुछ बोल रहे हो कि ऐसा करो वैसा करो, काइंड ऑफ, अरे तूने ये नहीं किया, काइंड ऑफ. सो नाउ शिव आपको एज अ फ्रेंड तो रखना चाहता है, बट वो ये भी चाहता है कि आपका प्रेशर उस पर से हट जाए. इज दिस द क्वेश्चन? ओके, सो नाउ बिफोर आई आंसर दिस क्वेश्चन, मोनिशा एंड शिव, यू आर ऑल्सो फ्री टू आंसर इट अगर आपको लगता है तो. आपको क्या लगता है कि क्या कर सकते हैं? फ्रेंड को खोना भी नहीं चाहते, पर हम भी अपने फ्रेंड हैं, तो हम अपने अंदर के जो फ्रेंड को भी मारना नहीं चाहते ह्यूमिलिएट होके या प्रेशराइज होके. सो आपका आपका क्या थॉट है इसमें? यू कैन शेयर इट विद मी, एंड वेर एवर रिक्वायर्ड आई विल पिच इन. Yes, please speak up. I'm sure whatever comes to your mind, you can share it with us, Monisha or Shiv. That's okay. Sometimes I think of like to tell them that I don't feel good about it, but then like now it's friends like कि यार तेरे को पता था हम मजाक कर रहे हैं, तेरे को मजाक में पसंद तू करना ही नहीं, बात ही नहीं करनी टाइम से. Thank you for sharing this morning. Yes, मैं समझ सकती हूँ कि ये ऐसा ही होगा. Whenever you will confront, ये basically confrontation है ना, आपने सामने वाले को बोल दिया कि मुझे पसंद नहीं आ रहा आप जो कह रहे हो, राइट? अब क्योंकि आपने सामने वाले को बोला है कि मुझे पसंद नहीं आ रहा आप जो कह रहे हो, तो उनको तो अपने आप को डिफेंड करना पड़ेगा ना. तो हमको सबसे पहले साइकोलॉजी समझनी है कि व्हेनेवर यू विल कन्फ्रंट दी पर्सन, सामने वाला विल फील दैट ही हैज बीन अटैक्ड, और फिर वो अपने आप को डिफेंड करेंगे. तो हमें कुछ ऐसा करना है जिससे हम उस ऑकवर्ड सिचुएशन से बाहर निकल जाए, और वो भी धीरे धीरे ग्रेजुअली अपनी इस हैबिट को छोड़ते चले जाएं. सो इंस्टेड ऑफ कन्फ्रंटिंग, देर आर फ्यू वेज जो मैं आप सबके साथ आज शेयर करूंगी. देर इज वन मूवी दैट आई सॉ, और ये जो मैं आपके साथ टेक्निक शेयर कर रही हूँ, ये बहुत सिंपल है. ये आई हैव शेयर दिस टेक्निक विथ फोर
टीनेजर्स जो मेरे पास अलग अलग काउंसलिंग के लिए आ रहे थे एंड दे वर गोइंग थ्रू सम सिमिलर इश्यूज, पीयर प्रेशर, बुलिंग एटसेट्रा, एंड दे हैव इम्प्लीमेंटेड, दे इम्प्लीमेंटेड दिस पर्टिकुलर, इट्स नॉट अ टेक्निक, इट्स जस्ट अ स्टेटमेंट जो आप शेयर कर सकते हो, जो आप बोल सकते हो जब भी कभी आप ऐसी सिचुएशन में आते हो. लेट्स से कि कोई आपका मजाक उड़ा रहा है, हाँ, समवन इज सेइंग कि अरे यार मोनिशा अच्छे से होमवर्क भी नहीं किया, हैंडराइटिंग कितनी खराब है ना. सो वी कैन से अगर वो कुछ ऐसा बोल रहे हैं तो हमें तब तक बुरा नहीं लग, वो हमारा मजाक तब तक नहीं उड़ा पाएंगे जब तक हम बुरा ना माने. सो instead of feeling bad about it, what we can say thank you for letting me know about it, I will keep it in mind, right? So aapne unko confront nahi kiya aur aapne unko bas itna bol diya ki thank you for letting me know, I will keep it in my mind, aur uske baad aapne chup ho jana hai, uske baad aapne pehli nahi ho jana hai, haste nahi rehna hai unke saath, you just say it and start doing your work. Isse aapne unko disrespect nahi kiya, इससे आपने उनको कन्फ्रंट भी नहीं किया और आपने अपनी बात बोल दी कि आई विल कीप इट इन माइंड, तो उनको एक क्लोजर मिल जाएगा एंड ऑल्सो दे विल नॉट गेट द फ्यूल, उनको वो फ्यूल नहीं मिलेगा कि वो आपसे दोबारा इस बारे में बात करें. बट चलो लेट्स इमेजिन कि वो दोबारा भी कुछ ऐसा बोलते हैं, लेट्स से दे से कि अरे कैसी लग रही है मोनिशा, और वो हंस रहे हैं इस चीज के ऊपर, तो अगर वो ऐसा कर रहे हैं, खुश हो रहे हैं ना, आपका मजाक उड़ा के खुश हो रहे हैं, सो जो की पॉइंट है वो है वो उनका खुश होना. तो हम उनको बोल सकते हैं, यू कैन से दैट दिस टू देम दैट फर्स्ट लेट देम लाफ, व्हेन दे आर डन विद लाफिंग यू कैन जस्ट से इट आउट, आई एम ग्लैड आई अम्यूज यू, राइट, इन अ स्लो रेट ऑफ स्पीच. मोनिशा यू वेरी वेल नो द आर्ट ऑफ एलोक्वेंस, राइट, और एलोक्वेंस की बात हर एपिसोड में चल रही है हमारे, आई हैव सीन दैट, पर ये हर जगह आएगा क्योंकि एलोक्वेंस है ही ऐसी चीज, राइट. सो विद ऑल द स्लो रेट ऑफ स्पीच थिंग, यू विल वंस दे आर डन विद मेकिंग फन ऑफ यू, यू कैन जस्ट टेल देम आई एम ग्लैड दैट आई अम्यूज यू. आप ये इंग्लिश में बोल रहे हैं, अगर आपको हिंदी में बोलना है तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि मुझे बहुत खुशी है कि मैं तुम लोगों को खुश कर पाती हूँ, राइट. सो इससे क्या हुआ, आपने डिग्निटी अपनी भी मेंटेन करके रखी और आपने उनकी भी डिग्निटी मेंटेन करके रखी, पर आपने फिर भी एक मैसेज दे दिया उनको, राइट. सो दिस इज व्हाट यू कैन ट्राई एंड दिस विल डेफिनेटली वर्क 101%. व्हाई आई एम सेइंग दिस मोनिशा, क्योंकि मेरे वो जो 4 क्लाइंट्स थे, दोज वर टीनेजर्स फ्रॉम डिफरेंट स्कूल्स, दे हैव रियली अचीव्ड इट, दे हैव हिट द नेल बाय डूइंग दिस. डज इट आंसर द क्वेश्चन? Somehow, do you feel that it is going to work? और कोई प्रेशर में नहीं आना है कि हाँ मम्मा पूछ रहे हैं तो मुझे हाँ ही बोलना होगा. You can say कि नहीं मुझे नहीं लगता काम करेगा. Yes, ma'am, you have told that कि जैसे ना academy में मेरे दादू का मजाक उड़ाते थे, तो आपने और पापा ने कहा था कि ना उनको ना बस जब उनका उनकी बात खत्म हो जाए तो बस बोल देना थैंक यू फॉर नोटिसिंग कर. तो अब आज की डेट में मतलब अगर कोई और मेरे दादू का मजाक उड़ाए जो पहले उड़ाते थे, वो उसका मजाक उड़ाने लग जाता है, तेरे तू खुद तो देख ले अपने आप को. और एक और आपने बताया था कि आप ना ऑफिस में मतलब ना कुछ हंस रहे थे, तो ना जो आपके क्लाइंट वगैरह थे जो जॉब करते थे वो ना आपके पास देखो देखो कैसे हंसी है, तो आपने भी यही करा था कि ना आपने कहा था कि थैंक यू आपको, मेरे को खुशी हो रही है कि आप मेरी बात पे हंस रहे हो, मतलब कि मेरे को हंसी आ रही है तो आप मेरी हंसी पे खुश हो रहे हो, तो उसके बाद से आपको कहा था कि अपना एग्जाम्पल शेयर किया होगा कि आपको नहीं पापा को, एंड यू नोटिस इट एंड यू केप्ट इट इन योर माइंड, एंड आई एम ऑल्सो वेरी हैप्पी एंड प्राउड एट द सेम टाइम शेयर कि आपके जो टीम है जो थोड़े से बाहर है उसकी वजह से आई लोग बहुत आगे बोलते हैं, रिलेटिव भी बोल देते हैं हमें, अरे इसके दांत देखो कितने आगे हैं, अरे इसको ब्रेसेस क्यों नहीं लगवाते, ऐसा बोल देते हैं. बट आई एम सो हैप्पी कि आपने उस चीज को ओवरकम किया
बुरा ना मानकर और एक बहुत ही रिस्पेक्टफुल आंसर देकर कि थैंक यू फॉर नोटिसिंग इट एंड आई एम वेरी हैप्पी कि वो आपने खुद देखा, आपने खुद एक्सपीरियंस किया कि जब आपने इस तरह से उनको आंसर दिया है तो कैसे उन्होंने बोलना बंद कर दिया, उन्होंने कैसे मजाक उड़ाना बंद कर दिया, और अगर कोई और मजाक उड़ाता तो इनफैक्ट वो ही आपके फेवर में बोलने लग पड़ते हैं. यू नो दिस इज द मैजिक, दिस इज द मैजिक shape that you have created. This is the magic, Monisha, and everyone which we can create as well. Thank you very much, Shiv, once again for sharing such insightful, real example or real incident with us. So, Monisha, did we get the answer? Yes. I get the answer. Okay, great. And is it also? Okay, so what is the second question? A second question I want to say is that what to do when friends abuse me? Okay, what to do when friends abuse you? When what do we mean by abusing? मुझे इसे थोड़ा सा explain करके बताओ. How are they abusing? Like, मजाक उड़ाते हैं दूसरे को, समथिंग दैट यू सेड और रिकॉर्ड किया. आपने क्या बोली थी शेफ सुनने पाई? तो उसने क्या करा था, जैसे ना मैं मतलब कुछ बोलता ना, उसने एक दिन बोल दिया था ये ले मेरी नोज ही खा ले, तो ये एक अब्यूजिंग वर्ड होता है. ओके, मतलब ये अब्यूजिंग होता है. ठीक है, सो बेसिकली जो आपके फ्रेंड्स थे वो मॉक कर रहे थे आपको, इंसल्ट करके, लाइक व्हाट टू डू व्हेन फ्रेंड्स इंसल्ट यू बेसिकली, राइट? सो ये थैंक यू शेयर फॉर आस्किंग दिस, और मैं समझ सकती हूँ इसके पीछे का पेन एरिया और पेन पॉइंट. एंड यू नो व्हाट, जितने भी मैं आजकल पेरेंट्स के साथ मेरी मीटिंग्स होती हैं या उनके बच्चों के साथ मेरे काउंसलिंग सेशंस होते हैं, what I have realized is कि ये इशू ऑलमोस्ट एवरी पेरेंट फेस कर रहा है. एंड फ्रेंड्स का ये जो इंसल्ट करने वाला मैकेनिज्म है जो कई बारी हम इग्नोर कर जाते हैं, बिकॉज ऑफ दैट द बिहेवियर्स ऑफ अवर चिल्ड्रन टेक अ ह्यूज इम्पैक्ट. To all the parents out there listening to us, listening to me, I would like to share, I would like to say, whenever you notice any behavioral change in your child, whenever you find any arrogance, rudeness, irritation, agitation in your child, remember that something is happening within the friend circle. To us pe aapko focus karna hai, aapko apne bacche ke sath one to one karna hai. Now coming back to Shiv, your question, what to do when friends insult us, I will say कि सबसे पहले तो ensure कि अगर वो आपको insult कर रहे हैं तो वो friends नहीं है, right? If someone is insulting you time and again, they are not your friends. तो उनको अपने friends की category से उठा के सिर्फ known की category में डाल दो कि मैंने जानता हूं पर ये मेरे दोस्त नहीं है. तो अगर वो आपके दोस्त नहीं है तो ऑटोमेटिकली आपका उनसे बात करना, ऑटोमेटिकली आपका उनके साथ घूमना, रहना, मजे करना, ये सब कम हो जाएगा. सो अपना रिलेशनशिप उनके साथ रिस्ट्रिक्ट कर लेना है हमको, हमें उनके साथ ज्यादा रहना ही नहीं है, उनसे ज्यादा बात ही नहीं करनी. अगर वो कुछ बोल रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं, तो अभी थोड़ी देर पहले जो आपने किया, थैंक यू फॉर नोटिसिंग, हाँ आई एम ग्लैड दैट आई अम्यूज यू, मुझे खुशी है कि चलो किसी बात पे तुम खुश हो पाए, ये सब बोल के बस चुप हो जाना है वहीं पे, हमने बातों को आगे बढ़ाना ही नहीं है. Why? Because maybe those people are not suitable for us. हो सकता है वो किसी और के बहुत अच्छे फ्रेंड हो, दैट्स फाइन, हमारे नहीं बन पाए, देन ऑल्सो इट्स फाइन, इट्स ओके. डज इट आंसर द क्वेश्चन शिव? प्लीज फील फ्री टू से नो. यस मैम. ओके, यू कैन कॉल मी मॉम.
अभी तक आपको ट्रेनिंग दी. ओके, व्हाट अदर क्वेश्चंस डू यू हैव? The next question we have, that we say that don't indulge too much in your friends, like have some distance, but at the same time they're very important also. So what to actually do? Would you be able to repeat the question? And before you do that, SUG Princess, thank you for joining in. Karan, thank you for joining in. Very warm welcome. Yes, please proceed, Monisha. Please repeat your question. Like it said that don't involve in your friendship too much. But at the same time, friends are very important in our life. What to do in that case? Okay, yeah, that's a very interesting question, very deep question. Thank you for asking this, Monisha. And before I get to the answer, I would like to welcome Jeet Kumar for joining in. Thank you. It means a lot. Why friends are important? Aisa kya mil raha hai? Ya aisa kya? Every relationship is a relationship where we fulfill, where some resourceful thing is happening. तो फ्रेंड्स के साथ ऐसा क्या इंपॉर्टेंस है जो फुलफिल हो रहा है? यस मोनिशा, व्हाट आर योर थॉट्स ऑन दिस? की आई हर्ड यू से कि फ्रेंड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इन अवर लाइफ, तो क्या इंपॉर्टेंस है उनकी, क्यों इंपॉर्टेंट है वो? इंपॉर्टेंस एज इट्स लाइक वी हैव like small support and a place like where we have a chit chat and we enjoy, and there are some things that we can and we always only share with friends. And also there are many lessons also that we get from each other. We help and so many other things, and life skills also sometimes we learn by idolizing them as well. Very true. So yes, while there is lot of that they bring on table, bahut sari cheez, there are a lot of things that friends bring on table which we learn from them, which we cherish with them. Having said this, they cannot live our life. Ultimately unko apni hi life jeeni hai, apne hi tareeke se jeeni hai. Hum apni life jee rahe hain, hum apne tareeke se jee rahe hain. The point is that ki hum मैनी अ टाइम्स अपने फ्रेंड्स को बहुत इंपॉर्टेंस दे देते हैं. आई एम नॉट अगेंस्ट फ्रेंडशिप, बट द पॉइंट इज कि इससे पहले कि आप अपने क्लोज आओ, आप अपने फ्रेंड्स के क्लोज चले जाते हो, राइट? और फ्रेंड्स का जो एक्सपीरियंस है, आई एम श्योर कि वो बहुत समझदार होते हैं आपकी स्टेज पे होते हुए भी, पर उनका एक्सपीरियंस उतना ही है जितना आपका है. वाइड परस्पेक्टिव शायद उनका लिमिटेड हो सकता है, एट द एक्सपेंस ऑफ बीइंग नोन एज अ स्ट्रिक्ट मॉम हु डजंट प्रमोट फ्रेंडशिप. मैं फिर भी ये कहना चाहूंगी कि जो फ्रेंड्स हैं वो उनका अपना एक दायरा रहेगा आपकी लाइफ में. दे कैन नॉट लिव योर लाइफ फॉर यू. बस ये चीज हमको याद रखनी है. सो बी विद देम एज अ फ्रेंड, बट डोंट गेट सो मच इंटरमिंगल कि भाई उनके बिना कोई काम ही नहीं हो पा रहा, उनके बिना कुछ एंजॉयमेंट ही नहीं हो पा रहा. ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा हो रहा है सो देन चांसेस आर दैट यू मे बिकम लोनली वेरी सून. वाई? क्योंकि फ्रेंड्स तो आते जाते रहते हैं. आपने देखा होगा, आपने अपने ही लाइफ में देखा होगा, बड़े होकर तो आप और ज्यादा एक्सपीरियंस करोगे, बट अब आप 10th में हो, सो प्ले वे से लेकर अब तक आपके स्कूल में भी जो फ्रेंड्स हैं, जो अभी तक फ्रेंड्स हैं, वो इसलिए हैं क्योंकि वो भी उसी स्कूल में है आपके साथ, क्लास में वो बार बार प्रमोट हो रहे हैं आप ही के साथ, आपके क्लासमेट्स भी हैं. पर बहुत सारे आपके फ्रेंड्स ऐसे हैं जो स्कूल छोड़ चुके हैं, उनके साथ कितना चल रहा है फ्रेंडशिप, पता नहीं कब बात होता है, होता भी है कि नहीं है, राइट? So which means friends भी आते जाते रहते हैं. तो अगर हम उनके साथ बहुत ज्यादा अटैच्ड हो जाएंगे तो ये हमारे लिए अच्छा नहीं है, और ये उनके लिए भी अच्छा नहीं है अगर वो हमारे साथ बहुत ज्यादा अटैच्ड हो जाते हैं. तो
there has to be a boundary. This is the word which I actually don't want to use. I'm not talking about boundary per se here, but what I'm talking about is that every relationship has its own maryada. उस हर एक रिलेशनशिप का अपना एक दायरा है, अपनी एक मर्यादा है, वो वहीं तक रहनी चाहिए. तो आपने देखा होगा, आई एम वेरी ग्लैड एंड आई फील ब्लेस्ड बाय गॉड्स ग्रेस दैट यू एंड शिव आर नॉट दैट फ्रेंडशिप काइंड ऑफ पीपल. आपका मतलब लिमिट नॉट लिमिटेड बट आप बहुत समझदारी से अपने फ्रेंड्स के साथ डील आते हो दोनों. दिस यस, हमें बहुत काम करना पड़ा उसके लिए. शिव वॉज too much into peer pressure last to last year. तो हमें बहुत ज्यादा शिव आपके साथ वन टू वन करने पड़े, आपके साथ बैठ के आपको समझना पड़ा, आपके फ्रेंड्स को समझना पड़ा, सो कॉल्ड फ्रेंड्स जो फ्रेंड्स की कैटेगरी में नहीं आ सकते थे. एंड देन उसके अकॉर्डिंग देन वी टुक सर्टेन मेजर्स एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू यू शिव कि आपने हमारी बात मानी भी. एंड टूडे आई सी हाउ हैप्पी यू रिमेन. पहले गुस्से में ही रहते थे पर अभी आप खुश रहते हो, राइट? क्योंकि वो टॉक्सिक फैक्टर जो है ना वो चला गया है लाइफ से. सो हमको ये ध्यान रखना है. एंड दिस इज नॉट फॉर ओनली मोनिशा एंड शिव, दिस इज फॉर ईच वन ऑफ अस. मेरे लिए भी इम्प्लीमेंटेड है, ये एप्लीकेबल है. सुमित के लिए भी, करण के लिए भी, विजय के लिए भी, जीत कुमार के लिए भी, एंड एवरी वन हु इज लिसनिंग टू मी राइट नाउ कि येस, फ्रेंड्स आर इम्पॉर्टेंट, येस we love our friends, but still remember that you have to be your best friend. Don't look out for any other external best friend, right? Because this is extremely important. Hamari life mein hum bahut sare opportunities ko isiliye shayad miss kar jate hain ya let go kar jate hain kyunki hum friendship ke nashe mein hote hain. And when I'm talking about friendship, I'm talking about pure friendship jo classmates ki aapas mein rehti hai. I'm not talking about the adult friendship kind of thing. To hum itna dost dost karte rehte hain ki hum apni life ko seriously nahi lete. And ultimately kaam aana hai hamari sincerity ne. To instead of getting too much involved with your friends, I will say become sincere with your life. Life is our best friend. We, जो हमारा अंदर, remember me, myself and world around me, में जो myself था, that myself is my best friend. Right? उसके साथ दोस्ती बढ़ानी है, उसके साथ जितना आपको पैली होना है आप हो जाओ, क्योंकि वो आपको कभी मिसगाइड नहीं करेगा. वो एक्चुअली में आपको responsible बनाएगा और वो आपकी responsibility भी लेगा. You're myself. But for all other friends, no one is going to take the responsibility. I've seen so many people, teenagers ki where they ikatthe ghoom rahe hain, us age mein jahan pe padhai karni chahiye wahan pe kuch aur hi baatein kar rahe hain. Because koi zimmedari nahi hai na, bhugatna to parents and teachers ko padega. Kal ko koi friend मेरे को बोल दे कि प्रवीण अरे चलो ऐसा करते स्मोक करना शुरू कर देते हैं तो मैं कर दूं, लेट्स से फॉर एग्जांपल, उस फ्रेंड का क्या जा रहा है? कुछ भी नहीं, ज्यादा से ज्यादा पैसे दे देगा, हाँ स्मोकिंग के लिए, उससे ज्यादा कुछ नहीं जा रहा. पर अगर मैं एडिक्टेड हो जाती हूँ, विल दे बी एबल टू हेल्प मी? एडिक्शन तो वहीं से लगा है, उनके बोलने से ही, उनके साथ रह रह के सीख लिया है. पर अल्टीमेटली कौन सफर करता है? मैं, मेरा सेल्फ, माय सेल्फ एंड माय फैमिली, राइट? सो एनश्योर, एंड व्हेन आई एम टेकिंग दिस एग्जांपल, आई डोंट मीन कि हर बी फ्रेंड्स हमें गलत रास्ते पे ही डालते हैं, बट व्हाट आई मीन इज दैट कि फ्रेंड्स के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आती. दे आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर वट एवर एक्शंस वी आर टेकिंग. Always remember that. So become responsible. अपने friends की हर बात सुनो, पर responsibility and sincerity को ध्यान में रखते हुए उस बात को समझो and accordingly फिर उस पर action लो. Does this make sense? Okay. Before I ask you further, Monisha, I would like to welcome Jeet Kumar and I would like to welcome Vijay ji. Thank you very much for joining in, and thank you very much, Vijay ji, for supporting what we were sharing.
सो इन केस इफ यू वुड लाइक टू शेयर योर थॉट्स विजय जी, आप प्लीज बेझिझक कर सकते हैं, आप अपने थॉट्स लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन में, आई वुड लव टू रीड इट. सो मोनिशा, कमिंग बैक टू यू, वॉज आई एबल टू क्लैरिफाई जो आपका क्वेश्चन था, क्या मैं क्लैरिफाई कर पाई हूँ या फिर ये और रिजिड हो चुका है दिमाग के अंदर? ओ माई गॉड, जाला बन गया है. नहीं, सब कुछ समझ में आ रहा है, इट्स क्लियर. आपकी मम्मा है, सामने बैठी है, ऐसे कैसे, ऐसा नहीं होना चाहिए. पक्का? नहीं ओके, दिस इज फॉर मी, बेटर फॉर मी. ओके, सो व्हाट इज द नेक्स्ट क्वेश्चन? Yes, next question for why that how to ignore friends who are not good. Okay, wow, that's a sweet and lovely question, Shiv. I'm in love with your questions. Very warm welcome, Gautam. Thank you for joining in. So your question is, Shiv, how to ignore friends who are not good to us. Okay. So, सबसे पहले तो आंसर इसका मैं यहां से शुरू करना चाहूंगी, शिव, मोनिशा एंड एवरीवन हु इज लिसनिंग टू अस. वो दोस्त जो हमारे साथ अच्छे नहीं है, मतलब अच्छे नहीं है से मतलब ये नहीं कि वो हमें पैम्पर नहीं करे, अच्छे नहीं है से आई एम श्योर शिव आपका मतलब है कि जो हमारा मजाक उड़ाते हैं, दूसरों के सामने हमारी बेइज्जती करते हैं, हमारा नुकसान करने की कोशिश करते हैं, तो अगेन सबसे पहली बात यही है कि वो फिर हमारे फ्रेंड्स है ही नहीं ना, वो दोस्त है ही नहीं. क्योंकि शिव आप खुद सोचो, अगर आप किसी के दोस्त हो तो अगर आप उसका बुरा चाह रहे हो, अगर आप कोई ऐसा काम कर रहे हो कि उसको चोट लगे फिजिकली या इमोशनली, तो आप भी अच्छे दोस्त के कैटेगरी में नहीं आओगे. सिमिलरली अगर कोई आपके साथ ऐसा कर रहा है तो वो दोस्त की कैटेगरी में नहीं आ सकता. तो सबसे पहले तो उसको वहां से निकाल दो, मतलब अगर ये एरिया आपका फ्रेंड्स के लिए आपने रखा और इसमें उस फ्रेंड को बिठाया हुआ है जो आपके साथ अच्छा बर्ताव नहीं कर रहा, तो इस फ्रेंड को यहाँ से रिस्पेक्टफुली उठाकर यहाँ पे रख दो. अब रिस्पेक्टफुली उठाकर यहाँ पे कैसे रखेंगे, क्या तरीका है, व्हाट इज द वे? मतलब उनसे कम बात करना, उनके ज्यादा पूछ नहीं पड़ना. उनसे कम बात करना, क्या बोला? Yes, please repeat the question. I will repeat it. Thank you. आपने दो चीजें बोली ना कि तरीका क्या है कि उनसे कम बात करो और क्या करो, आपने और भी कुछ बोला था वो मैं सुन नहीं पाई. उनसे कम बात करो और मतलब ज्यादा उनके पीछे मत पड़ो. Exactly. Thank you very much for repeating it. आपको पता है यही तरीका है कि अगर कोई हमारे साथ अच्छा बर्ताव नहीं कर रहा तो हम उसे पीट तो नहीं सकते, हम उसको गलत बोल भी नहीं सकते. क्यों नहीं बोल सकते? ऐसा नहीं कि हम हमारे पास ताकत नहीं है, पर गलत बोलने के लिए, किसी को पीटने के लिए हमें अपने रिस्पेक्ट से नीचे गिरना पड़ेगा, वो हमें मंजूर नहीं है. हम तो अपनी डिग्निटी से काम करेंगे भाई, हमें सूट ही नहीं करता किसी को गलत बोलना, हमें सूट ही नहीं करता किसी से लड़ाई करना, हमें सूट ही नहीं करता किसी को पिटाई करना, राइट? सो इस वजह से हम क्या करेंगे, हम एक रिस्पेक्टफुल वे निकालेंगे जहां पे हम सामने को भी बेइज्जत नहीं कर रहे और खुद भी नहीं बेइज्जत हो रहे. और जो आपने बोला शिव, एग्जैक्टली वही करना है कि हम उनसे बात करनी कम कर देंगे, उनकी बात उनके साथ ज्यादा रहेंगे नहीं और अपने ऊपर फोकस करेंगे. जैसे अभी विजय जी ने भी बोला कि फोकस अपने पे करना है. अभी इस एज में आप लोगों को स्टडीज मेन है, स्टडीज और जो आपके स्पोर्ट्स आप करते हो, तो आप अपनी स्टडीज पे और स्पोर्ट्स पे फोकस करो, रादर देन कि उसने ऐसा बोल दिया, अरे वो मुझे दोस्त नहीं मानता, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, वो ऐसा बोलता रहता है. अगर वो ऐसा बोलता रहता है आप उससे बोलना कम कर दो, चाहो तो बंद भी कर दो, पर उसको इंसल्ट नहीं करोगे, राइट? विदाउट इंसल्टिंग दैट पर्सन. एंड फिर उसके बाद आप अपने पे फोकस करो, अपने मैनर्स को और ज्यादा बढ़ाओ, अपना बोलने का तरीका, चाहे हिंदी है या इंग्लिश है,
दोनों में से कोई भी लैंग्वेज, या इसके अलावा भी कोई और अगर लैंग्वेज आप यूज करना चाहते हो, पंजाबी, मराठी, तेलुगु, कन्नड़, जो भी आपकी लैंग्वेज है, आप उसको और ज्यादा खूबसूरत बनाओ. यू नो, बिकम अ वंडरफुल कम्युनिकेटर. अपनी हैबिट्स को सुधार लो. सुधारने से मेरा मतलब अपनी हैबिट्स को स्ट्रांग बना लो. जल्दी उठो, हाँ, एक्सरसाइज करो, पूजा पाठ करो, पढ़ाई पे ध्यान दो, हैंडराइटिंग अच्छी कर लो. राइट, बहुत सारी चीजें हैं हमारे अंदर जिस पे हमें ध्यान देना होता है ताकि हम और स्ट्रांग बन सकें. मसल से नहीं, ब्रेन से. ब्रेन स्ट्रांग बनना है हमको. राइट, तो हम इस तरह से उन फ्रेंड्स को जो फ्रेंड्स है भी नहीं, उनसे हम दूर रह सकते हैं और उनका जो असर है हम पर वो कम कर सकते हैं. राइट, डज इट आंसर योर क्वेश्चन? Shiv, I'm looking at Shiv right now, huh? Yes. Okay. Now we have a last question, that is how to say no to friends. क्योंकि बाकियों को नो बोलना बहुत इजी होता है, कोई किसी काम के लिए, किसी भी चीज के लिए, फ्रेंड्स को नहीं बोल पाते हैं. हाउ टू से नो टू फ्रेंड्स? नो टू फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है. इस पे मेरे को एक क्वेश्चन आ रहा है, मैं पूछ लूं क्या? ओके, थैंक यू. तो क्वेश्चन ये है कि हमें नो बोलना क्यों है? मतलब कोई एग्जांपल दे सकते हो कि कैसी बातों पे नो बोलना होता है, कैसी सिचुएशंस में नो नहीं बोला जाता? दिस इज व्हाट माय क्वेश्चन इज बेसिकली. एक बहुत एक वैसे ऐसे एग्जाम दे रहा है, पीछे से बुला रहा है कोई चीटिंग करवाने के लिए, उसको कोई आप कैसे कर रहे हो? मनीषा, मनीषा दिखाना प्लीज. हाँ, कर रहा है तो उसको कैसे मना करना है? मैं उसको बस नोटिस करना है ना. क्योंकि अगर हमने मतलब जो आपका सिर है, सिर मतलब जो आपका हेड है, इफ यू हैव मूव्ड योर हेड लाइक दिस एंड से अरे मत बुला, उतने में टीचर ने आपको पकड़ लेना और कहना मोनिशा चीटिंग करी थी, क्लास से बाहर निकलो, ऐसा हो जाएगा. राइट, तो इस सिचुएशन पर तो इग्नोर करोगे. जैसे कभी कभी वो रिफ्लेक्स में जैसे कुछ आवाज आई, ऐसे अचानक से पीछे मुंह हो जाता है, और फिर उतने में वो पूछ रहे थे, या फिर हम अब क्या होता है, वो बच्चा है वो वॉशरूम बोलेगा, मैं वो तो वॉशरूम जा, और मैं मेरा रोल नंबर 1 है तो मैं फर्स्ट बेंच पे बैठी हुई थी, जाते जाते हाथों से या मुंह से क्वेश्चन बोलते हुए जाएगा, एंड ताकि वो आए और मैं आंसर वो खोल के रखूँ और वो देख ले जाते हुए पढ़ते हुए जाए. तो सिचुएशन में समझ गई आपका क्वेश्चन. सो मोनिशा, शिव एंड एवरीवन हु इज लिसनिंग टू मी राइट नाउ, मैं एक बात बताना चाहूंगी. हम अभी थोड़ी देर पहले ये बात कर रहे थे ना कि फ्रेंड्स के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है ना. उनको कोई फर्क नहीं पड़ता आपके मार्क्स कम आ रहे हैं, ज्यादा आ रहे हैं. तो अब ये चीज ना, अगर हम कैमरा अपनी तरफ घुमा ले तो हम भी तो फ्रेंड्स हैं, है ना. जो जो बच्चा आपसे बोल रहा है कि मेरे को चीटिंग करा दो, आप उसके फ्रेंड हो. और हम अगर ये बात बोल रहे हैं कि फ्रेंड्स रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, तो क्यों ना आप इस ट्रेंड को बदल दो, रिस्पॉन्सिबल होकर आप बन जाओ ना रिस्पॉन्सिबल. ठीक है, फ्रेंड्स रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठाते, आप उठा लो अपने दोस्त के वेलबींग की रिस्पॉन्सिबिलिटी. और एक चीज हमेशा याद रखना कि अगर आप किसी को चीटिंग कराते हो या किसी को बेमतलब में फेवर करते हो, है ना, तो आप एक्चुअली में उसका फ्यूचर खराब कर रहे हो. क्यों? क्योंकि उसने मेहनत नहीं की और वो आपसे चीटिंग करके शायद पास हो जाए, पर एक्चुअली लाइफ में वो ये पढ़ाई के सारे कॉन्सेप्ट्स किसी ना किसी तरीके से काम में आते हैं आगे जाकर भी. पर आगे जाके उसको वो कर नहीं पाएगा ना, क्योंकि उसको समझ में ही नहीं आया. क्यों? क्योंकि उसने तो चीटिंग कर लिया. और वो चीटिंग किसने करवाया? आपने करवाया. जस्ट एन एग्जाम्पल, आई एम श्योर आपने नहीं करवाया क्योंकि आप मेरे साथ शेयर करते रहते हो, आई नो दैट. बट देन एग्जाम्पल है, तो आपने वो चीटिंग नहीं कराई तो उसको हो सकता है उस समय के लिए बुरा लग जाए, पर
एक्चुअली में अगर लॉन्ग टर्म में आप देखोगे तो आपने उसका भला ही किया चीटिंग ना करवा के, क्योंकि नहीं तो वो उस कॉन्सेप्ट को समझ ही नहीं पाएगा, मेहनत कैसे करनी है, पढ़ाई कैसे करनी है, वो ये नहीं समझ पाएगा, वो अपनी पढ़ाई में सिंसियर नहीं हो पाएगा, क्योंकि उसको दिखता है कि मोनिशा या जो भी कोई और है वो तो बता ही देगा। तो आपको किसी की वैसाखी, वैसाखी क्या होता है, क्रचेस होते हैं ना, जब कोई लंगड़ा होता है तो वो क्रचेस लेके चलता है ना, उसे वैसाखी बोलते हैं। तो आपको किसी का क्रच नहीं बनना है, आप तो एम्पावर करो, आपसे इंस्पायर होने चाहिए लोग, आपको वैसाखी नहीं बनना किसी को। वो थोड़ा डीप था ये क्वेश्चन, ये आंसर, और शायद इसका आंसर वैसा नहीं था जैसा आप चाह रहे होगे। मैंने आपको कोई टेक्निक नहीं बताई, मैंने सिर्फ आपको एक फिलोसफी बताई है। व्हाट डू यू से मोनिशा, वाज लाइक डज इट सर्व द पर्पस? She has one more example, like if it clears the question. Sure. I have an example that if someone is calling me, but I have my homework, so what I do? अच्छा तो ये question है शिव का? Like for Sinu, only one example, like if he's doing his homework or studying in like doing homework and someone is calling him, let's go to market or let's go to play. और बड़े प्यार से कह रहे हैं। बड़े प्यार से कह रहे हैं। And so how to say no at that time? Definitely. इस question पे मैं आऊंगी शिव, बहुत thank you for asking this question, ये मेरे notice में है। उससे पहले I would like to ask Monisha कि अभी जो cheating वाला example था, let's say, उस पे मैंने आपको कोई टेक्निक नहीं बताया, क्योंकि उसमें कोई टेक्निक बता ही नहीं सकते ना, इसमें तो सिर्फ समझ सकते हैं। तो क्या बहुत ही कैंडिड वे में ट्रूथफुली मुझे बताना मोनिशा कि क्या जो मैंने आपको अभी बताया वो आपका पर्पस सॉल्व कर पा रहे हैं, और अगर नहीं तो लेट मी नो, आई विल डेफिनेटली फाइंड आउट समथिंग एल्स सो दैट यू गेट सपोर्ट फॉर दिस क्वेश्चन। यस, वन वे तो ये है कि इग्नोर कर दे, और अगर वो फ्रेंड बाद में पूछे तो ये बोल दे कि मेरा खुद का पेपर रहता था, तुझे नहीं करवा, मतलब तेरे चक्कर में अपना पेपर क्या थोड़ी ना छोड़ूंगे टाइप्स में। हम बाकी मैम को बता सकते हैं, दैट्स बट मेरे पापा ने कहा था कि अगर हम मैम को बताएंगे तो हमारी दोस्ती मतलब खराब होती जाएगी, तो फिर ये बोलो कि पापा ने कहा था कि ये बोलो कि ना मैम ये ना कुछ पूछ रहा मुझसे, तो ना आप इसको ना जवाब दे दो, मेरे को समझ नहीं आ रहा क्या बोलना। Wow, this is for Papa, and this is for Monisha. Answer me, make on great. Shiv, Monisha, and everyone who is listening to me right now, and I am listening to myself as well. We always have to remember कि जब हम किसी के साथ किसी को cheating करवाते हैं, तो हम उसकी help नहीं कर रहे, हम उसको damage ही कर रहे हैं। तो हमें किसी को डैमेज नहीं करना, राइट? नाउ कमिंग बैक टू शिव्स क्वेश्चन, तो शिव का क्वेश्चन था कि अगर मैं होमवर्क कर रही हूँ और मुझे कोई खेलने के लिए बुला रहा है, बड़े प्यार से बुला रहा है, तो हमें क्या करना है? तो हमें, अगर आप होमवर्क करो तो चले नहीं जाना है, अरे होमवर्क बाद में कर लेंगे, चल यहाँ खेलते हैं, आ जा बैडमिंटन ले, ऐसा नहीं करना है हमको, राइट? तो हमें अपना दिमाग खुद लगाना है, क्योंकि होमवर्क इंपॉर्टेंट है, राइट? विजय जी ने भी अभी क्या लिखा है ऊपर, अगर आप कमेंट्स में देखें तो विजय जी ने लिखा है स्टडी पे फोकस करना जरूरी है। तो अगर कोई आपको बुला रहा है कि आजा खेलते हैं और आप आपका होमवर्क पेंडिंग है, हाँ, और लेट्स से आपका होमवर्क हो गया पर आपका रिविजन पेंडिंग है या आपको जो लर्न करना है वो पेंडिंग है, तो उस केस में आप उसको बोल सकते हो कि थैंक यू बुलाने के लिए, मैं ये करके आता हूँ, ये करके मैं, ये फिल इन द ब्लैंक्स है, ये मतलब होमवर्क करके आता हूँ, मैं रिवाइज करके आता हूँ, मैं ये लर्न करके आता हूँ, आप ऐसा बोल सकते हो, राइट? डज इट आंसर द क्वेश्चन शिव? यस मैम। ओके, यू कैन कॉल अच्छा मैम बोल सकती हूँ, क्योंकि मैंने उसे ट्रेन किया है, आपको तो मैंने ट्रेन नहीं किया अभी तक। ओके ओके, wonderful. What else? What are the questions? And audience में जितने भी लोग बैठे हैं, अगर आपका कोई question है तो please feel free to ask in the comment section. अगर आपके पास
पास कोई थॉट है जो आप शेयर करना चाहते हैं, कोई इंसाइट है जो आप शेयर करना चाहते हैं, प्लीज राइट इट इन द कमेंट सेक्शन. यस मोनिशा एंड शिव, ओवर टू यू. That was the last question. Now we have no more questions. Let me know ki aapke sare questions answer ho gaye kya. Okay, to agar sare questions answer ho gaye to what is the conclusion, kya samjha aapne? ये कि फ्रेंड्स के साथ मतलब एक डिस्टेंस मेंटेन करके रखना है, ये भी नहीं है कि बहुत ही ज्यादा मतलब डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो, और ये भी नहीं है कि एकदम मतलब घुस ही रहे हो, और अगर जैसे पीयर प्रेशर में हो तो उसको अगर मतलब जैसे प्यार से बोल दो, अगर नहीं बोला जा रहा तो वही जैसे कि थैंक यू कि मैं आपको मतलब खुश कर पाई, हंसा पाई, ये हम बोल सकते हैं. और मतलब उनको मना ऐसे करना है कि जैसे अगर वो चीटिंग वाला एग्जांपल है तो फिर मेरा खुद का पेपर भी रहता था इसलिए मैं नहीं बता पाई थी, या फिर इग्नोर ही कर दो, बाद में बोल देना कि सुना नहीं था. एंड जो शिव ने एग्जांपल दिया था उसमें वैसे यही बोल सकते हैं कि मैं बस ये करके आती हूँ, ऐसा बोल सकते हैं हम. वेरी नाइस, वेरी नाइस, थैंक यू वेरी मच. सो विच मीन्स दैट कि फ्रेंड्स एंड यू में आपका सबसे बड़ा फ्रेंड आप ही हो. आप अपने साथ फ्रेंडशिप करो और आपको ट्रू फ्रेंड्स ऑटोमेटिकली मिल जाएंगे. राइट, आई स्टिल रिमेम्बर मोनिशा, जब आप छोटे थे तो उस समय में आपके साथ भी ऐसा बहुत कुछ होता था. मुझे आज भी याद है आपकी एक फ्रेंड थी जो घर पे आके बोल के गई थी कि मुझे तू पसंद नहीं है. राइट, और मेरे साथ मेरे मैंने नहीं तेरे साथ खेलना. आप घर पे आके हमारे सामने आपको बोल के गई थी, आई डोंट नो व्हाई. और आप बहुत छोटे थे. कौन सी क्लास में हो गए मोनिशा, फर्स्ट में सेकंड में? फर्स्ट सेकंड ऑनली आई थिंक. राइट, तो कितने छोटे थे, मतलब शिव फिफ्थ में है तो आप शिव से भी छोटे हो गए. और आई गेस आप फर्स्ट सेकंड या मैक्सिमम थर्ड क्लास में होंगे जब वो आपको ऐसे बोल के गई थी. एंड आई स्टिल रिमेम्बर कि आप रोए नहीं, आपको आपने बुरा नहीं माना, शायद आपको बुरा लगा हो, पर आप उसके ऊपर ज्यादा दिनों तक सोचते नहीं रहे कि हाय मेरी फ्रेंड थी, हाय उसने ऐसा क्यों बोला. यू डिडंट डू इट राइट. एंड आई स्टिल रिमेम्बर कि उसका ये बोलने के बाद वी रियलाइज, मी एंड योर पापा रियलाइज कि अब आप लोनली ना फील करो, तो हमने आपको डांस क्लास ज्वाइन करवा दिया था. जिस टाइम पे आप उसके साथ खेलते थे उस टाइम पे आप डांस क्लास जा रहे थे. राइट, तो हमने थोड़ा सा कोशिश किया एज अ पेरेंट कि हम उसको कंस्ट्रक्टिवली चैनलाइज करें. एंड टुडे व्हेन आई सी यू, टच वुड बाय गॉड्स ग्रेस, व्हेन आई सी यू, मैं देखती हूँ एक स्ट्रांग लड़की को जो ऐसे बी लिटिलिंग मोमेंट्स में जब कोई आपको बी लिटिल या इंसल्ट करता है आप उसको सीरियसली नहीं लेते हो. और जब आप सीरियसली नहीं लेते हो मतलब वो आपके लिए मैटर नहीं करता है, और आप सामने वाले को भी डिसरिस्पेक्ट नहीं करते हो. यू हैंडल इट रियली वेल, दिस इज व्हाट आई हैव ऑब्जर्व्ड नाउ. सो विच मींस दैट कि बचपन का वो इंसिडेंट काफी कुछ हमें सिखा के गया है. राइट, सो इतना पहली पहली नहीं होना होता है हमें, हमें खुद के साथ रहना है. हमें खुद के साथ रहना आएगा तो हम जिंदगी में कभी लोनली नहीं होंगे. सेकेंड बेनिफिट इज कि पीपल विल स्टार्ट लाइकिंग अस, तो ट्रू फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ते चले जाएंगे. पर जब ट्रू फ्रेंड्स आ रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि अपने से दूर हो जाओ. तब भी अपने पे फोकस रखो और उनके साथ जितना टाइम स्पेंड कर रहे हो अच्छे से कर लो. दैट्स इट. राइट, सो डज इट मेक सेंस? मैं इसे थोड़ा सिंप्लीफाई कर पाई हूँ कि मैंने इसे और कॉम्प्लिकेट कर दिया आपके लिए? और ज्यादा सिंप्लीफाई हो गया. थैंक यू वेरी मच. दैट्स वेरी एनकरेजिंग फॉर मी. वेलकम गुरप्रताप, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग, अ वेरी वार्म वेलकम. एंड विजय जी कह रहे हैं कि स्टडी के साथ आने टाइम में आप अपने बेस्ट या पैशन में जरूर काम करें. एब्सोल्यूटली, व्हाट्स विजय जी वांट टू से इज कि स्टडी के साथ साथ जो भी टाइम बचता है उसमें आप अपने पैशन पे काम कीजिए. राइट, क्योंकि वो फर्दर लिख रहे हैं दैट बिकॉज आपके बेस्ट को कोई चुरा नहीं सकता, आप अपने स्किल को इनोवेशन, आर्ट, राइटिंग, जो भी बेस्ट हो थोड़ा थोड़ा फोकस करें ताकि स्टडी पे भी आप और ज्यादा फोकस कर सके. दिस इज फॉर यू विजय जी. मोनिशा शिव, लेट्स क्लैप फॉर विजय जी, दिस इज फॉर यू. अमेजिंग,
बिल्कुल सही लिखा है आपने और इतना पावरफुली लिखा है ये विजय जी, कि जब जब आप अपने पैशंस पे फोकस करेंगे ना शिव मोनिश एंड एवरीवन हु इज लिसनिंग टू अस हियर, ऑटोमेटिकली आपका फोकस अपने लाइन ऑफ बिजनेस में, इस समय आपका लाइन ऑफ बिजनेस आपकी पढ़ाई है तो आपका फोकस उसमें बढ़ जाएगा, आने वाले टाइम पे आपका फोकस आपका करियर हो सकता है, आपकी फैमिली हो सकती है, आपका बिजनेस हो सकता है, तो आपका फोकस उसमें बढ़ जाएगा। वेरी वेरी पावरफुल से, माय प्लेजर विजय जी, राइट, ग्रेट। और विजय जी कह रहे मैं एग्जांपल हूँ इसका, वंडरफुल। सो विजय जी किसी दिन मैं आपके साथ भी लाइव करूंगी सो दैट वी कैन एक्चुअली गेट टू नो एंड वी कैन प्रोसीड फर्दर विद सर्टेन थिंग्स। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे। सो आर वी ऑल क्लियर विद दी कंक्लूजन ऑफ दिस, फ्रेंड्स एंड यू? हाँ, राइट, पक्का? ओके, सो नाउ विद दिस व्हाट आई वुड लाइक टू से इज कि हम सबको पता चल गया है कि फ्रेंड्स एंड यू में फ्रेंड्स आप ही हो, आपको खुद का फ्रेंड बनना है, बाकी फ्रेंड्स तो आते जाते रहते हैं, उनको डिसरिस्पेक्ट नहीं करना है, पर उनको रिस्पेक्ट करते करते अपने आप को डिसरिस्पेक्ट ना करने लग पड़ो। सो मेंटेन योर डिग्निटी एंड मेंटेन देयर डिग्निटी एज वेल। हैविंग सेड दिस, नाउ इज द टाइम फॉर अस कि जब अब हम नेक्स्ट वीक मिलेंगे, नेक्स्ट वीक में वी विल टॉक अबाउट रिलेटिव्स एंड यू, क्योंकि रिलेटिव्स जब ये सारे लोग होते हैं ना हमारी लाइफ में, सबसे पहले तो हम ही हैं अपनी लाइफ में, फिर पेरेंट्स हैं, राइट, फिर सिबलिंग्स हैं, भाई बहन आप दोनों, फिर उसके बाद टीचर्स भी हैं, अब फ्रेंड्स भी हैं, रिलेटिव्स एंड नेबर्स का भी बहुत बड़ा रोल है, राइट। तो मैंने देखा है बहुत सारे लोग अपने रिलेटिव्स के डर की वजह से बहुत चीजें नहीं करते, अपने नेबर्स के डर की वजह से बहुत चीजें नहीं करते। वो कहते हैं ना, लोग क्या कहेंगे, शर्मा जी क्या कहेंगे, ये बहुत ज्यादा चलता है, राइट। सो वो चीजें हम कवर करेंगे अपने नेक्स्ट सैटरडे लाइव में, विच इज रिलेटिव्स एंड यू। अगर आपके कुछ क्वेरीज हैं या आपके कुछ ऐसी सिचुएशंस हैं जो आपको लगता है कि रिलेटिव्स एंड यू में कवर होनी चाहिए, उनके आंसर्स मिलने चाहिए आपको, सो प्लीज शेयर दो सिचुएशंस विद मी। यू कैन डीएम मी ऑन माय पर्सनल मास्टरी चैनल, यू कैन व्हाट्सएप मी ऑन 9592877000, और यू कैन मेल मी ऑन support@personalmastery.in। मैं आपका नाम एनोनिमस रखूंगी, मतलब आपका नाम नहीं आएगा पर आपका क्वेश्चन और सिचुएशन जरूर उसमें आंसर होगा, सो आपका कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन रहेगा पूरा। यू कैन डू दैट इफ यू वांट टू, एंड आई वुड लव टू सी यू ऑल नेक्स्ट सैटरडे एट 9 PM ऑन रिलेटिव्स एंड यू, एपिसोड नंबर 6। एंड जाने से पहले विजय जी कह रहे हैं स्किल से आप अपना बिजनेस कर सकते हैं बट एजुकेशन से जॉब। थैंक यू फॉर सेइंग दिस विजय जी, एंड आई वुड लाइक टू से कि एजुकेशन एंड स्किल दोनों ही बहुत ज्यादा जरूरी है। एजुकेशन से भी बहुत बारी हमारे दायरे सोच के बढ़ते हैं, और स्किल से ऑब्वियसली हमारा एटीट्यूड, हमारा कॉन्फिडेंस लेवल सब बढ़ता है। सो एवरीथिंग इज इम्पॉर्टेंट। जिसको जो मिल जाए, जिसको दोनों मिल जाए, जिसको एक मिल जाए, वट एवर वर्क फॉर अस, वी विल मेक बेस्ट आउट ऑफ इट, राइट। सो एनी क्वेश्चंस बिफोर वी क्लोज दिस conversation today? Thank you very much, Vishal, for joining in. So good to see you. Any questions before we close this conversation today of friends and you? No questions? Not from anyone else who is listening to us? Okay, no issues. So we will meet next Saturday, 9 PM for the topic relatives and you. अगर आपके कोई situations हैं तो फील फ्री टू शेयर इट विद मी, डीएम मी ऑन पर्सनल मास्टरी, मैसेज मी ऑन व्हाट्सएप 9592877000, और यू कैन मेल मी एट support@personalmastery.in, और यू कैन विजिट अवर वेबसाइट personalmastery.in। आई वुड लव टू हियर योर सिचुएशंस एंड आई वुड लव टू कवर दो सिचुएशंस एंड आंसर देम इन माई नेक्स्ट लाइफ, रिलेटिव्स एंड यू। द कॉन्फिडेंशियलिटी विल बी मेंटेन फॉर यू। So with this, let's call it a good night and see you all next week. Thank you so much once again, everyone, for joining, and I wish you all a very happy weekend. Please take care.
and come soon on next Saturday. Bye bye. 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 CNS for joining in. I will see you next week on Saturday, 9 p.m. Right now, we are closing this session, but we value that you have joined us. Thank you. See you all next week. Bye bye. Good night. Happy weekend. Bye. Bye, NCMS.